तो ये 2 चम्मच घी से बन के ये रेडी होता है। और आप बच्चों को, बड़ों को आप इसे सुबह शाम में आप खाने के लिए इसे दे सकते हैं। और उनके गले वगैरह भी जो दर्द है, खांसी वगैरह है, सर्दी जो उनका है, बच्चों का भी ठीक होगा, बड़ों का भी ये ठीक हो जाता है। तो आप इस तरह से आप बनाएंगे तो आपका बहुत ही फ़ायदेमंद है सभी के लिए। और अभी बदलते हुए मौसम में गले दर्द, खांसी वगैरह बच्चों को हो रही हैं, तो आप इस तरह से बच्चों को खाने के लिए दे सकते हैं। बड़े बच्चे, बूढ़े सभी ये खा सकते हैं। और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कम समय में आपका ये बनकर तैयार भी होता है। आप इसे घर पे आसानी से बना सकते हैं। तो इसे हम बनाना शुरू करते हैं। 1/4 कप हम सूजी ले लेंगे। ये बारीक वाली सूजी है, आप कोई सी भी सूजी ले सकते हैं, मोटी हो चाहे पतली हो, आप कोई सा भी सूजी ले सकते हैं। तो इसमें हमने 1/4 सूजी लिया है और इसमें हम 2 बड़े चम्मच इसमें हम बेसन डालेंगे। और 2 बेसन चम्मच आप डाल के इसको आप बना सकते हैं, तो बहुत ही ये टेस्टी सा बनता है। तो रेशियो मैंने 1/4 कप मैंने ये सूजी लिया है और इसमें मैंने 2 बड़े चम्मच हमने ये बेसन लिया है। आप कोई सा भी बेसन ले सकते हैं, मोटा पतला, आपके पास जो भी हो आप वो लेके आप इसको बना सकते हैं। तो कढ़ाई में हम 2 बड़े चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे। इसमें हमें ज़्यादा घी की भी ज़रूरत नहीं है और आपका बहुत ही टेस्टी सा ये बनकर तैयार होगा। तो हम घी को पहले गर्म कर लेते हैं, घी हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो इसमें हम सूजी डाल देंगे। ये 1/4 कप सूजी है, तो इसमें हम डाल देंगे इसे और सूजी डाल के इसे हम भून लेंगे। तो फ्लेम जो है आप इसे मीडियम फ्लेम पे रख सकते हैं। आप मीडियम फ्लेम पे इसे आप कुक करें तो इसे हम भून लेंगे। तो इसे भूनने में हमें कम से कम 3 से 4 मिनट लगेगा कि हमारा ये अच्छी तरह से ये भून जाए। तो इसे हमें भून लेना है कि इसका कलर जो है हमारा चेंज होने लगे, हमें इतना इसको भून लेना है। पूरी तरह से हमें इसे ब्राउन भी नहीं करना है। और इसे हम बीच बीच में चलाते भी जाएंगे ऐसे, ये कहीं से हमारा जल ना जाए। तो इसे हम अच्छे से इसमें भून लेंगे। आप रेशियो आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा बनाना हो तो आप जैसे 1/2 कप आपने सूजी लिया है तो आप उसमें 4 बड़े चम्मच आप उसमें डाल सकते हैं बेसन को। तो ये आप बेसन का रेशियो और सूजी का रेशियो आप इस तरह से रखेंगे तो आपका बहुत ही अच्छा और बिल्कुल दानेदार सा बनकर तैयार होगा। तो इसमें हम 1/2 कप इसमें हम 1/2 कटोरी हम इसमें काजू डाल देंगे। आप ड्राई फ्रूट्स अपने हिसाब से आप डाल सकते हैं। आपको काजू भी डाल सकते हैं, इसमें आप बादाम भी डाल सकते हैं। तो हम इसे काजू को इसमें रोस्ट कर लेंगे इसके साथ में, कि इसके साथ रोस्ट हो जाए। तो आपको अलग से रोस्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है काजू को, तो इसी में वो रोस्ट भी हो जाएगा अच्छी तरह से ये। तो इसे हम रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। तो इसे भी हम 1 से 2 मिनट इसमें भून लेंगे। और इसमें जो बेसन हमने लिया था 2 चम्मच, तो वो भी हम इसमें डाल देंगे और बेसन को भी इसके साथ हमें भून लेना है कि बेसन भी हमारा इसके साथ भुन जाए, इसका कलर अच्छा से हो जाए, ये सौंधा सौंधा इसका महक आने लगे। तो इसे हम बेसन को भी 2 से 3 मिनट इसमें भून लेंगे। और इसमें आपको ज़्यादा घी की भी ज़रूरत नहीं है और आपका बहुत ही टेस्टी आपका बनकर रेडी होगा। तो इसे भी हमें भून लेना है मीडियम फ्लेम पे, इसे भी हम भून लेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। अब इसे चलाते रहें बीच में कि कहीं आपका ये बेसन जल ना जाए। तो हम बीच बीच में से चलाते भी रहेंगे कि इसका कलर भी हमारा बेसन का जो है बिल्कुल चेंज होने लगेगा।
तो इसे भूनते हुए बेसन को भी हमें 2 से 3 मिनट हो गया है। तो इसके लिए हम हाफ़ कटोरी हम ये किशमिश डाल देंगे इसमें। तो वो भी हमें हल्का सा इसमें भून लेंगे। और इसके लिए हम पानी गर्म कर लेंगे। तो आप पानी गर्म कर लें, हल्का पानी गर्म रहेगा तो वो आपका अच्छा रहेगा, बहुत ज़्यादा खौलाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो अब पानी को भी गर्म करके रख लें। ये बेसन और सूजी जो है बिल्कुल अच्छी तरह से ये रोस्ट हो चुके हैं, भुन चुका है। तो इसमें हम 1/3 इसमें कप हम चीनी डाल देंगे। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं, अगर आप कम मीठा खाना चाहते हो तो आप कम भी कर सकते हैं। और चीनी डाल के इसमें हम 1 कप इसमें हम पानी डाल देंगे, क्योंकि सूजी को फूलने में भी टाइम लगेगा। तो इसमें हमने 1 कप पानी डाल दिया है। और गैस जो है आप धीमी कर दें, आप लो फ्लेम कर दें। तो इसे लो फ्लेम पे हम 5 मिनट तक इसे हम कुक करेंगे, जिससे कि आपका सूजी जो है वो अच्छी तरह से फूल जाए और वो पक भी जाए और बेसन भी आपका अच्छी तरह से ये पक जाए। आप कम अगर इसमें पानी डालेंगे तो सूजी जो है आपका फूलेगा नहीं अच्छी तरह से, वो पकेंगे भी नहीं और वो कच्चा खाने में टेस्ट लगेगा। तो इसे हम ढक के अब 5 मिनट तक इसे हम रख देंगे। आप बीच में चलाते भी रहे, बीच में चेक भी कर ले कि कहीं आपका हलवा जो है नीचे सट तो ना रहा है। तो इसे हम कवर करके रख देंगे। तो कवर करके इसे हम 5 मिनट तक लिए इसे कुक कर लेते हैं। आप मीडियम फ्लेम से आप इसे लो फ्लेम पे ही रखें। तो इसे हम चेक कर लेते हैं। तो हम कवर हटा लेते हैं। और इसे हम चेक करते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से ये कुक भी हो रहे हैं। और देखिए कितना देखने में भी कितना टेस्टी और कितना टेम्पटिंग सा लग रहा है। और इसे हम 2 चम्मच घी में ही बना के तैयार करेंगे। तो अगर बच्चों को खांसी वगैरह भी हो और बड़ों को भी खांसी हो तो आप इस तरह से आप ये गर्मा गर्म आप बच्चों को पीने के लिए दें, तो उसका खांसी भी ठीक हो जाएगा। और ये बहुत ही न्यूट्रिशन भी है और बच्चों बड़ों को आप इसे इस तरह से दे सकते हैं। तो ये देखिए हमारा ये बिल्कुल अच्छी तरह से ये कुक हो चुका है। तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये पक भी चुके हैं, ये देखिए। और इसमें चीनी वगैरह भी अच्छी तरह से इसमें घुल चुके हैं। तो आप इस तरह से आप बच्चों को गर्मा गर्म बना के आप इसे पिलाएं तो बच्चे भी अच्छे से पी लेंगे। और उन्हें गले में खराश वगैरह जो है, गला दर्द वगैरह है, तो उसमें भी ये बहुत ही फ़ायदा करता है। तो आप बच्चों को सुबह शाम आप इसे दे सकते हैं पीने के लिए या खाने के लिए। तो बच्चे भी बहुत ही प्यार से इसे खाएंगे और बड़े भी इसे अच्छे से खा सकते हैं। तो ये हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे इसे। तो हमारा ये बनकर रेडी हो गया है। तो आप इसे गर्मा गर्म खाएं। गर्मा गर्म खाएंगे तो ये ज़्यादा आपको फ़ायदा करता है। और इसे आप घर में ज़रूर बनाएं। और मेरे चैनल बबीता बनारसी कुकिंग को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाले नई वीडियो आपको मिलते रहेंगे। आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। और इसे लाइक भी ज़रूर करें, जिससे मुझे भी खुशी मिलेगी कि आपको वीडियो पसंद आया। तो इसे लाइक करना ना भूलें। इसे अपने दोस्तों में शेयर भी करें।